प्यारे बच्चों, स्वागत है आपको आपके अपने YouTube चैनल अननोन टॉयज में। और बच्चों देखो, ये गाड़ी कितना सारा जानवर लेके भाग रहा है। अरे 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 ये तो आर्मी वालों को एक्सीडेंट करके भाग रहा है। चलो बच्चों देखते हैं ये गाड़ी कहाँ पर भागता है। अरे आगे आगे फाटक बंद होगा, शायद आगे फाटक बंद होगा। बच्चों आगे फाटक बंद है, ये गाड़ी तो रुक गया है। चलो बच्चों देखते हैं अब क्या होता है। आर्मी वालों को देखते हैं क्या होता है। अरे ये तो मर गया यार। बच्चों देखो, इसको मार दिया एक्सीडेंट करके, उसने गाड़ी चढ़ा दिया इसके ऊपर। अरे दो आर्मी जा रहा है उसके पास, वो गाड़ी के पास देखो दो आर्मी वाला जा रहा। अरे ये तो भाग गया, फाटक फोड़ के भाग गया बच्चों। पीछे से आर्मी ट्रक आ रहा है, पीछे से आर्मी ट्रक आ रहा है बच्चों। देखो देखो क्या करेगा, देखो बच्चों वीडियो बने रहना, ठीक है, वीडियो छोड़ के जाना नहीं बच्चों। अरे ये तो खुद एक्सीडेंट कर दिया आर्मी वालों को। चलो चलो देखते हैं कहाँ जाता है बच्चों। सब्सक्राइब करो बच्चों, सब्सक्राइब करो बच्चों जल्दी से। अरे यार देखो देखो पीछा कर लिया है उसने। अरे गोली मार दिया है बच्चों, गाड़ी को ब्लास्ट कर दिया उसने।